तो भाइयों आज हो गए हैं अपने 2 लाख फॉलोवर कंप्लीट। और उधर अपने अर्पित भाई ने भाई जो है सेलिब्रेशन में आईफोन फोड़ दिया है। तो कोई बात नहीं, आईफोन करते हैं साइड में। तो जाते हैं मुरादाबाद। तो फिर चल दिए भाई हम बर्गर किंग। और भाई डिसाइड करना हो जाके क्या खाना है। तो भाई हमने वहाँ पे जाए खाई आइसक्रीम और हमने बर्गर वगैरह भी खाया, क्योंकि आइसक्रीम हमें अच्छी नहीं लगी। और वहाँ से चल दिए हम सीधा गजरौला की तरफ, क्योंकि हमें भाई देखना था अपने ट्रैक्टर का काम कितना हो चुका है। तो भाइयों बम्पर का और प्लेटफॉर्म का काम हो चुका है कंप्लीट, बस पुट्टी चल रही है, उसके बाद रंग का काम बचा है। तो भाइयों इसके बाद शुरू होगा पेंट का काम। और भाई ट्रैक्टर का लुक काफ़ी शानदार लग रहा है बिना पेंट के भी। तो भाई पेंट होने के बाद काफ़ी शानदार लुक आने वाला है। और भाई अपने 50 के करवाओ जल्द से जल्द। और भाई मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, जब तक के लिए बाय।